भाई आज है संडे और भाई मन नहीं लग रहा था घर पे, तो सुबह सुबह राइड करने निकले हैं। टाउनशिप का साउंड सुनो भाई। क्विक शिफ्टर ऑटो ब्लीपर नहीं है, बट मैं खुद ही क्विक शिफ्टर हूँ। तो भाई इसको आज पूरा भगाएंगे और बहुत दिनों से नहीं भगाया है, तो ट्रैफिक है थोड़ा सा। तो ट्रैफिक में कुछ कर नहीं सकते, रोड ही नहीं है यार इधर में। यार बेसिकली ना हमारे इधर में रोड ही नहीं है, मैं हर ब्लॉग में बताता हूँ। तो ऐसे ही रोड पे हमको भगाना पड़ता है। और संडे बेसिकली आज, और सुबह घर को मन नहीं लग रहा था, मैं चलो थोड़ा बाइक को भगा के आते हैं। ज़्यादा बातें नहीं करेंगे आज, सिर्फ बाइक को भगाएंगे। और रिएक्शन तो आप लोग ठीक से नोटिस करोगे तो मिल ही जाएगा ना। इसका भाई साउंड एंजॉय करो आप लोग बस। So let's go. यार सनलाइट पूरा मुंह में आके गिर रहा है। लोग बस साउंड एंजॉय करो इसका। म्यूजिक बोलते इसको भाई, म्यूजिक। इधर में भागाना भाई बिल्कुल 100% रिस्क है भाई, क्योंकि इधर में ना कहीं से भी कभी भी लोग आ सकते हैं रोड पे। तो मैं ज़्यादा टॉप एंड में नहीं जा रहा हूँ, जस्ट इसको भगा रहा हूँ। देखा यही बोल रहा था, अगर मैं स्पीड पे आता ना तो दिक्कत हो जाता।
यार, इससे ऊपर जा ही नहीं पा रहा यार। अबे इसका ब्रेकिंग भाई पूरा ख़त्म है, ठीक है। 3 साल हो गया भाई इसके ब्रेक पैड का, अभी तक चेंज नहीं किया। और शोरूम में बोला भी नहीं, बोला अभी भी चलेगा, इसीलिए अपन ने अभी चेंज नहीं किया। तो ब्रेकिंग एकदम बेकार हो चुका है पहले से, तो अभी चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। अभी इसके को चेंज करना पड़ेगा। नहीं तो भाई कॉन्फिडेंट नहीं आ रहा है, ब्रेक नहीं। अब पहले ऐसा था ना कि 1 साल या 2 साल पहले जिधर में मारता था उधर में खड़ा हो जाता था, बट अभी वैसा नहीं है। अपनी शिफ्टिंग बहुत ख़राब है भाई, परफेक्ट शिफ्ट नहीं मार पाता, क्योंकि भाई बहुत ही लाउड है, ठीक है। तो इधर से आई थिंक 10,000 या 11,000 पे स्विफ्ट करना चाहिए, बट उधर में जाते जाते भाई एक्सट्रीम लाउड हो जाता है, तो इसीलिए मेरे को इरिटेट होता है थोड़ा सा। तो परफेक्ट शिफ्ट नहीं होता मेरे से। हाँ, जब ड्राइव करोगे तभी मतलब कर पाऊँगा परफेक्ट शिफ्ट। भाई आगे ही नहीं जाने दे रहा। तो यार वीडियो को एंड करने का टाइम आ चुका है भाई, और अपना हाथ भाई पूरा दुख चुका है, लाल हो चुका है यार।
तो मज़े तो कर लिए भाई बहुत दिनों से, मतलब इसको पूरा फुल्ली भगाया नहीं था। इसको फुल्ली भगाना नहीं बोल सकते क्योंकि पूरा इसको खोला नहीं आज, तो जल्दी से खोलना पड़ेगा इसको पूरा हाईवे पे ले जाके। तो यार चलो वीडियो को इधर में एंड करते हैं। तो चलो वीडियो को इधर में एंड करते हैं और अगले वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए बाय और सब्सक्राइब करो यार और लाइक करना मत भूलना। और आज के वीडियो में बातें कम हो गई और ब्लॉग ज़्यादा हो गया, तो आपको किस टाइप के वीडियो चाहिए आप ज़रूर कमेंट करना, मैं बनाने की ट्राई करूँगा। तो चलो बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलो।